ये पूछ रहे हैं कि गॉड को पूछो कि दिल का कलर क्या है उसका। मेरा दिल पर वो भाइयों को भूल जाता है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं। तू बता यार क्या चाहिए तेरे को? वो तो मिल रहा है गॉड को ऑलरेडी। मैं खुश हूँ। गॉड को तो मिल क्या रहा है खुश है ऑलरेडी। तू? ग्राइंड करो। Bro, अबे दोनों मम्मी सूट निकाल के बैठे हुए। गॉड ये तो निकालना बता। गॉड। छोड़ यार। ओए ओए, क्या? उसको मत बोल भाई, अबे वो अभी गाड़ी वाड़ी ले रहा है भाई, मतलब कुछ बोल मत अभी, कौन वो सी ले बड़ा रहा है? आदमी है। गॉड Bro, कौन सी ले रहा है? अल्टो लॉर्ड। गॉड, माइक तो चालू कर। अबे वो डिस्कॉर्ड से गायब हो गए। भाग गया क्या? भाग भाग गया भाग गया भाई, भाग गया भाई, भाग गया। अबे भाग गया भाई, सच में भाग गया। खेल रहे क्या सीन है उनका? आएगा आएगा आएगा। नहीं नहीं, लफड़ा है, भाग गया, देख रहा है। यही तो है यार, भाईचारा ही नहीं है भाई इसका भी, नहीं रहा है ब्रो। अरे गॉड डिस्कॉर्ड बंद हो गया ब्रो तेरा, जल्दी आ। लगता पड़ रही है क्या पीछे से चापटी? पीछे से इसको चापटी मार दे क्या? गॉड, अबे यार ये देख, ये ऐसे करता है ना, इसको किक कर, फिर इनवाइट करो वापस। तू ही मार किक। रुक, अरे अरे कालू जी आया, माइक चालू कर जल्दी। अबे पता नहीं क्या ग्लिच हो रहा है। कुछ हाँ? नहीं हो रहा है, आजा बेटा आजा। वेट करो, चल रहा है। अरे बट हम हाँ, क्या तो बोल रहे हैं, Discord सुन का। तो, अरे हम क्या बोल रहे हैं, तू पहले वो तो बता। नहीं नहीं नहीं, अपन गेम खेलते हैं ना। दे- अरे चल, बने देख ये सब परंपरा तो छोड़, करनी देख पड़ेगी। सुन ये सब छोड़, देख लोग अभी चैट में यही पूछ रहे हैं, सुन इधर आ। लोग चैट में ये पूछ रहे हैं कि गॉड को पूछो कि दिल का कलर क्या है उसका। मेरा दिल है ही नहीं, मर चुका है। अबे ऐसे नहीं है, लुली बोल इसको, एक बार तो बोलना पड़ेगा भाई। अरे बोलना। सर्वाइव कर रहा हूँ मैं। नहीं अरे- ऐसा ये थोड़ी है भाई, तेरे को अरे बोलना तो होता है छोड़, भाई। तेरे किडनी का कलर क्या है फिर? हाँ, किडनी का कलर क्या है? किडनी भी मर गई अभी, जस्ट किडनी फेलियर। तो और क्या है, और क्या बचा और है? कुछ बचा नहीं, सब कुछ तो अस्त्र नीचे है, नीचे देखियो एक वो बार। वो भी गायब हो गया। तू अरे देख, अबे तू यार एक आंसर बता दे सिर्फ। मैं बताता ना, गेम में बताता हूँ। नहीं अबे ऐसे थोड़ी है भाई, ऐसे थोड़ी भाई। दिल का कलर जानना है और क्या। हाँ अरे अबे तो फिर और क्या भाई, करती। थोड़ा भाई का थोड़ा दिखना भी पड़ेगा ना, दिल है, टूट गया है, क्या चल रहा है, दुखी चल रहा है, क्या चल रहा है। मेरा दिल है ही नहीं। खोखली क्यों? मोटी होगा हुई। होगा होगा, कुछ तो होगा देख। बट ओए लुल्ली, उसको अभी कुछ मत बोल, गाड़ी ले रहा है वो भी। अबे हाँ बताया अरे नहीं। देख, प्लान्स रिवील कर रहा है मेरे। हाँ, और गाड़ी के साथ और क्या है गॉड? अरे गाड़ी और ब्रो वो एक उसका गाना अलग है प्लान ना, है ब्रो भी, वो मेरी अभी गाड़ी अलग, मेरा बंगला। ब्रो अलग अलग लेवल पे ब्रो अभी वो। भाग गए। खुद पे सुसु करके रहा है, 2 मिनट। अरे वो चला गया। क्या हो गया? गॉड माइक तो अनम्यूट कर यार, आ सुमड़ी मार के बैठ गया, कैसे है रे हरामी। सिस्टम ही ग्लिच मार गया मेरा। ब्रो वो होगा अभी और ग्लिच होगा। गया मेरा सिस्टम पूरा। क्या हो गया? कौन सा सिस्टम गया? माइक और काम God! नहीं कर रहा, स्पीकर काम नहीं कर रहा। गॉड याद नहीं आई? ब्रो लैंड पे तो अच्छे से काम कर रहा था सब कुछ, क्या क्यों नहीं कर रहे? ब्रो गॉड अभी छोड़ ना ब्रो, हाँ, गॉड God! अभी अलग लेवल है भाई, वो अभी हम लोग को भूल गया भाई, छोड़ उसको अभी। वो म्यूट दे पेंशन। ब्रो अभी वो बड़ा इंसान हो गया ब्रो, उसको छोड़ दे अभी। वो अभी भाई भाई बोल भूल, रहे माइक काम नहीं कर रहा, ये नहीं कर, मैं बोला लैंड पे तो अच्छा काम कर रहा था सब कुछ। ब्रो भाइयों को भूल जाता है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं। कोई इशू नहीं भाई। ओए आजा, खेल रहे क्या? अबे जॉनी जॉनी एक काम हाँ? कर, मेरी प्रोफाइल पे टैप कर एक बार, देख एक चीज दिखा तो पागल हो जाएगा। अबे मेरा पूरा ये ग्लिच हो गया प्रोफाइल पता है। हाँ गया नहीं नहीं एक बार जा, दिखेगा तेरे को। गया। अब करियर रिजल्ट पे जा, करियर रिजल्ट कैसे दिखता है? देख वहीं आएगा राइट साइड। हाँ गया, फिर जरा देख 61 ब्रो। क्या 60 किल मारे? या मैन पेलम भाली हो गई My थी। God! तेरे यार 50 हो जाएंगे, मेरे को वाइब आ रही है। अपन एंड में पूरा ट्राई करती। अबे मेरे को ये क्लासिक समझ ही नहीं आता साला। अरे है ना तेरा भाई, करवा देगा। बुला ना एक को ब्रो, एक ये वो तगड़ा तो चाहिए दे- ब्रो अपने को। ये लीडर ले दे- लीडर ले आ जाओ। और एक इमोट कर कोई भी, एकदम सीधा फ्रंट व्यू इमोट करना। फ्रंट व्यू इमोट ले बैंडी, इमोट चाहिए क्या तेरे को? इमोट कोई भी इमोट कर और बस फोकस। क्या हो गया? ये कौन सा इमोट था भाई? तू इमोट दिखा रहा था कि कुछ और दिखा रहा था? कितने ढोल बज रहे वहां पे, समझ नहीं आया। भाई नॉटी हो गया बे लुल्ली तू। अरे मैं तो बस वो देख रहा हूँ इमोट भाई नॉटी हो गया लुल्ली। आजा जॉनी भाई, कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर ई स्पोर्ट्स प्लेयर ऑफ द ईयर के लिए। आई एम वेरी हैप्पी फॉर यू।
एंड कीप शाइनिंग एंड हिटर्स को दिखा दो कौन हो. अपन गाइस देखो, मैं यहाँ पे प्रूव वूव नहीं, जस्ट लाइक I'm come here just enjoying the game and just doing the thing that I love and बाकी जो भी है. And but सबसे पहले guys आप लोग के लिए I would like to thank you guys जिन्होंने भी ये अवार्ड अपने लिए पॉसिबल किया है. ठीक है, जिन जिन लोगों ने भी वोट किया है, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच, दिल से शुक्रिया. एंड वो अवार्ड यार अभी तक आया नहीं, आई गेस वो भेजने वाला है. आई डोंट नो क्या है, मुझे एक बार अपडेट लेना पड़ेगा. बट आई वाज आल्सो वेरी हैप्पी. मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था क्योंकि आई गेस अपन ने आई गेस कुछ डाला भी नहीं, क्या बोलते हैं वोटिंग के लिए, क्या है क्या नहीं. बट क्या है क्या भाई, मतलब बिना पुली भेंडी जीता दे तो ये क्या सीन है भाई. हाँ, व्हाट इज दिस बिहेवियर भाई. लोग सीधा ई स्पोर्ट्स प्लेयर ऑफ द ईयर ही बना दिया. मतलब है ब्रो, मतलब प्यार तो है, मानना तो पड़ेगा भाई. जॉनी भाई हाइड्रो का हवन कर रहा हो ब्रो. उसको कुछ नहीं कर सकते ब्रो. उसका एक ही आइकॉनिक पोज है, पता है ना कौन सा. व्लॉग देख लिया होगा आपने, सीधा सेमीफाइनल्स के बाद भाई सैंपल पीस है भाई. भाई M5 लेके कहाँ घूम रहे हो. अरे हाँ भेंडी M5 का भी भूल गए गाइस. किन किन लोगों ने अपना अनाउंसमेंट देखा M5 वाला. वन मोर एडेड टू द गराज. मतलब यार पता ही है वो तो आई गेस काफी लोग को पता ही था लास्ट टाइम भी जब मैंने. बट ये न्यूज साला आप लोग को देता कौन है पहले से ही, मुझे ये जानना पड़ेगा भाई, कौन देता है. जॉनी प्रो M5 my dream car and you have it भाई, उससे ज्यादा क्या ही है. it is super fast, what do you think. इसलिए तो मतलब देखो टू बी ऑनेस्ट यार, मुझे कार्स बहुत पसंद है, आपको तो पता ही होगा. एंड जैसे ही लाइक यू नो मुझे ये वाली स्पेसिफिक वाला चाहिए था जो इनका है F90 M5 कॉम्पिटिशन. सो वो मिल ही नहीं रहा था मुझे. तो लकीली मुझे एंड में आई डोंट नो कैसा हुआ क्या नहीं हुआ, एंड वो कार अवेलेबल हुई. एंड आई वाज लाइक भाई सेम दिन पे ही सीधा बूम बम. एंड भाई इट इज सुपर फास्ट. कैसे बताओ आपको, मतलब यार मैं भी कभी कभी शौक में आ जाता कि भाई ये कार है कि क्या, रॉकेट क्या है कि क्या है, ये बहुत फास्ट जाती है. बट क्रेजी. क्लोज है आजा हर्ष फाइट हुई क्या. हां एक और मार के नाइस वन 18 रेड हुई. जल्दी जल्दी भाई 1 HP में ऊपर वाले बहुत लो. ड्राइवर लो है. डेड बढ़िया. और गाइस सुनो, दिख नहीं रहा वो पेड़ वाला. बढ़िया 8 का नॉक किया. बेटर पोजीशन पता नहीं मुझे पता नहीं. जॉनी मैंने डाल दिया है आराम से. हां और कोई जॉनी आराम से मारना मेरे हाथ में. साथ में चढ़ के ले लो गाइस. और नहीं कर रहे हो, पीछे बैठे हुए हैं. राइट गोल्डन तेरा बंदा. हाइड्रो ऊपर यू. नाइस तुमने आराम से किल गया मुझसे. ठीक है किल गया मुझसे. नाइस वन. नाइस वन. मेरे मुंह पे वाले को जॉनी फोड़ देगा.